अगर आप रोड पे चलते हैं तो आपने ये चीज जरूर नोटिस करी होगी कि ट्रक का एक टायर हमेशा हवा में उठा रहता है। आखिर इसके पीछे की क्या वजह है, चलिए इसी वीडियो में जानते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो ट्रक में जो पहिया हवा में होता है उन्हें डॉप एक्सल कहते हैं। जब ट्रक में लोड नहीं होता है और एक्स्ट्रा टायर की आवश्यकता नहीं होती तब इन टायरों को उठा दिया जाता है। जब भी कोई ट्रक एक्स्ट्रा लोड उठाने के लिए बनाया जाता है तो उसमें एक्सल की जरूरत पड़ती है। जितने ज्यादा ट्रक में एक्सल होंगे वजन उतना ही चारों तरफ फैल जाता है जिससे कि टायर खराब ना हो। और वहीं जब ट्रक फुल लोड होता है तो फ्रंट एक्सल पर वजन कम करने के लिए उन्हें नीचे गिरा दिया जाता है, फिर वह दूसरे टायरों के साथ जमीन पर होते हैं।